खूबसूरत जंगल में एक खतरनाक बाघ रहता था। गर्मियों में एक दिन एक बाघ शिकार करने निकला। चिलचिलाती धूप में वह जल्द ही गर्म जमीन पर चलने से थक गया और एक बड़े छायादार पेड़ के नीचे आराम करने के लिए लेट गया। वह सोने ही वाला था कि तभी कुछ चूहे अपने बिलों से निकले और अनजाने में उसकी पीठ पर आ गिरे। वे सोने लगे, कूदो और कूदो। इससे बाघ की आंखें खुल गईं। वह गुर्राया और गुस्से में आकर एक चूहे को अपने पंजे में पकड़ लिया। जैसे ही वह उसे मारने ही वाला था, चूहे ने विनम्रतापूर्वक कहा, हे जंगल के राजा, मुझ गरीब आदमी पर दया करो। मेरे जैसे छोटे और कमजोर व्यक्ति को मारने से आपके परिवार के सम्मान को नुकसान होगा और बदनामी होगी। सारा जंगल कि जंगल के राजा शेर ने एक चूहे को मार डाला है। ये सुनकर शेर को उस पर दया आ गई और उसने डर से कांपते हुए चूहे को छोड़ दिया। कुछ दिन बाद वही बाघ शिकार के लिए जंगल में निकला। वह शिकार की तलाश में ही था कि अचानक वह शिकारियों के जाल में फंस गया। उसने बाहर निकलने के लिए बहुत संघर्ष किया, लेकिन वह जाल से बाहर नहीं निकल सका। अंत में वह चिंतित और असहाय हो गया और पूरी ताकत से चिल्लाने लगा। जैसे ही चूहे ने शेर की दहाड़ सुनी, वह दौड़कर वहां पहुंचा और देखा कि यह वही शेर है जिसने उसकी जान बचाई थी। वह शेर के पास गया और बोला, हे राजा सलाम, मैं आपका दोस्त हूं। आपने मेरी जान बख्श दी। आप बिल्कुल भी चिंता न करें। इतना कहकर उसने जल्दी से अपने छोटे छोटे नुकीले दांतों से जाल काट दिया और थोड़ी देर में जाल काटकर बाघ को आजाद कर दिया। हो गया। जब शेर आजाद हुआ तो उसने सोचा कि इस उपकार के बदले में उसे भी एक उपकार करना चाहिए। यह सोचकर उसने चूहे से कहा, हे मित्र, तुमने मुझ पर एक उपकार किया है। जो कोई मुझसे मांगेगा मैं उसे दूंगा। वह क्या मांगता है? यह सुनकर चूहा इतना खुश हुआ कि वह भूल गया कि उसने क्या मांगा था और उसने क्या मांगा था कि शेर उसे क्या दे सकता था। वह अपनी स्थिति भूलकर जल्दी से कहा, हे बादशाह सलामत, अपनी शेरनी का विवाह मुझसे कर दो। शेर ने अपनी जीभ दे दी थी। उसने चूहे की बात मानी और रिश्ता स्वीकार कर लिया। शादी के दिन युवा शेरनी शांत अवस्था में बाहर आई और अपनी झूमती झमती झुलाते हुए लापरवाही से चलने लगी। दूल्हा चूहा सामने खड़ा था उसके स्वागत के लिए। हुआ यह कि लापरवाही में शेरनी दुल्हन का पैर गलती से दूल्हे के चूहे पर पड़ गया और वह वहीं गिर पड़ा।